में था। खेतों में सुनहरी धूप बिखर रही थी। एक मेहनती कबूतर अपने छोटे ट्रैक्टर पर बैठा खेत जोत रहा था। उसके पंखों पर मिट्टी की हल्की परत और चेहरे पर काम का जोश झलक रहा था। लेकिन खेत के बीचों बीच जमीन पर एक टिटहरी अपने 4 अंडों के साथ बैठी थी। जब ट्रैक्टर उसके करीब पहुंचा, उसने देखा कि लोहा जैसे गरजता हुआ जानवर उसके नन्हे बच्चों की ओर बढ़ रहा है। टिटहरी डर गई, पर भागी नहीं। उसने अपने पंख फैलाकर अंडों को ढक लिया। उसकी आंखों में आंसू थे। कबूतर ने देखा छोटी सी चिड़िया, मगर साहस पहाड़ जैसा। उसने तुरंत ट्रैक्टर रोका, इंजन बंद किया और उतरकर टिटहरी को देखा। मुस्कुराकर बोला, बहन चिंता मत कर, मैं तेरे घर को नहीं तोड़ूंगा। उस दिन से कबूतर ने खेत जोतने से पहले हमेशा देखा कि कोई जीवन उसके रास्ते में तो नहीं।